हे गाइस, वेलकम बैक टू अवर चैनल एंड यू आर वाचिंग द फास्ट लाइक किड। सो आज अपने पास है आर्मर 5 V3, वो भी मॉडिफाइड टोटली। ठीक है भाई, का रैप देखो भाई। और ये गाड़ी हमारे राज भाई की है। ठीक है, तो अभी इसका टॉप एंड मैं निकालने वाला हूँ और ड्रैग वीडियो तो आप लोग पहले देख चुके होंगे, उसके बाद ही ये वीडियो आने वाली है, तो एंजॉय करिए। अब इसका टॉप एंड कितना है तो आपको पता चल जाएगा कि कितने में राज भाई थे तब स्पीड में। तो चलो स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट गियर 48, सेकेंड गियर 72, थर्ड गियर 98, फोर्थ गियर 118, छोड़ो यार, फिफ्थ गियर देखे 139 सॉरी, ये 6 गियर देते हुए 148 अभी तक 149, फिफ्थ गियर से फिर से स्टार्ट करता हूँ। 149 तक गई अभी तक। R15 V3 149, वाह नाइस। गई है R15 V3, नाइस भाई नाइस। नाइस भाई नाइस। यहाँ पर ये आंटी आ गई थी भाई, नहीं तो और टानता भाई, मज़ा आ जाता। नाइस भाई, मज़ा आ गया भाई, मज़ा आ गया भाई। मेरा बहुत मन था, ठीक है, मतलब R15 लेके इसका टॉप एंड एक बार मारना था।
मेरे दोस्त आगे अनीश का बाइक चलाया था तो उसमें 146 और 7 तक गई थी, उसके ऊपर नहीं गई थी। ये भाई कुछ खेल दिखाई है। नाइस भाई, जितना भी बोलो डोमिनर चला के मज़ा भाई। R15 में हाँ पीठ दर्द होता है लेकिन मज़ा आता है, मतलब एरोडायनेमिक्स वाला फील होता है ना, एकदम राइडिंग पोस्चर वाला भाई, मज़ा आ गया भाई। तो मतलब अब देख लो 153 और 4 गई है अभी तक, तो मेरी वाली हार्डली 150 टच कर रही थी, उससे ऊपर भी नहीं, ठीक है। तो कंपैरिजन में समझ आएगी आप लोग को। तो भाई चलो, मज़ा तो आया भाई, जो भी बोलो मज़ा आया मेरे को चला के R15। तो चलिए ये वीडियो आज के लिए यहीं एंड करते हैं, फिर मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। तब तक के लिए बाय बाय गाइज। सो राइड सेफ एंड राइड हार्ड। ओके, बाय बाय।